कोलकाता में भूकंप के तेज झटके, लोगों में दहशत। आज पश्चिम बंगाल में भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए, जिससे लोग दहशत में आ गए। भूकंप का केंद्र बांग्लादेश के पास था और झटके कोलकाता सहित कई जिलों में महसूस हुए। पश्चिम बंगाल में आज भूकंप के तेज झटकों ने लोगों को दहला दिया। कोलकाता समेत प्रदेश के कई जिलों में हिलती हुई जमीन को महसूस किया गया। जानकारी के अनुसार शुक्रवार सुबह बांग्लादेश में टुंगी से करीब 27 किलोमीटर पूर्व भूकंप आया, जिसके कंपन बंगाल तक महसूस किए गए। स्थानीय समयानुसार झटके सुबह 10:38 पर दर्ज किए गए। यूरोपियन मेडिटेरेनियन सीस्मोलॉजिकल सेंटर (EMSC) के मुताबिक भूकंप के बाद कई क्षेत्रों से हल्के झटकों की सूचनाएं भी सामने आई हैं।